पानी है ये देखिए यहाँ की स्पेशल पकौड़ी। नहीं, ये देखिए आप लोकल करौंदे। ये करौंदा, अच्छा लोकल करौंदा, ठीक है। ये फोटो खींचो, मेरी भी नहीं दी है। भाई बैग रख दो पहले ये। भाई टेस्ट करके बताओ भाई, और लोगों को पता भी चलना चाहिए ना भाई। यम्मी, ओनली 20 रुपीज प्लेट। ये करौंदा ब्रेड ऊपर फ्री में मेरे को तोड़ने दी। मेहनत भी तो है ना तोड़ने की इनकी। नहीं, अपनी मेहनत से तोड़े हुए मजा खाने में बहुत है। भले हम 15 रुपए का तोड़ते हैं। तो नहीं खाते। मैं भी खाता हूँ और नहीं खत्म कर देंगे। ठीक है, फिर मिलते हैं अगले स्टेशन पर। तो तू